हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो दोस्तों आज हम लाए हुए हैं एक स्पीकर स्टूडियो मॉनिटर दोस्तों लेकर आया हूं मैं। तो आइए आप सबको दिखाते हैं और इसकी अनबॉक्सिंग भी करते हैं दोस्तों। तो ये है दोस्तों, आज मैं इस मॉनिटर को लाया हूं और अभी चल रहा हूं इसका अनबॉक्सिंग करने। तो आप सब लोग ऐसे बने रहें और देखते रहें गाइस आज का ब्लॉग। आइए चलते हैं, आप सबको दिखाते हैं दोस्तों आज का ब्लॉग। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे देखिए काम चल रहा है। अभी हम एक गाना जो शूट करके आए हैं और एक इसकी स्पीकर भी लाए हैं दोस्तों। तो आइए चलते हैं, इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो आप सब लोग ऐसे बने रहें और देखते रहेंगे आज का ब्लॉग। तो आइए दोस्तों आप सबको दिखाते हैं कैसा है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हमको यहाँ पे इसका जो है बुक देखने को मिला है और उसके बाद ये क्या है ये दोस्तों, आप सब लोग कमेंट में बताइए। घड़ी घंटी यहाँ पे रखी हुई है और ये है दोस्तों स्पीकर। इसको निकालते हैं, देखते हैं कैसा है, फिर उसके बाद आप सबको हम इसको दिखाते हैं दोस्तों और गाना भी चलाएंगे, दिखाएंगे कैसा बज रहा है, सब कुछ दिखाने वाले हैं दोस्तों। इसको रख देते हैं साइड में सब कुछ और इस स्पीकर को भी निकाल लेते हैं दोस्तों। और नीचे है इसकी केबल निकाल ले रहे हैं दोस्तों और फिर इसको रख देते हैं यहाँ नीचे। अब इसका काम जो है खत्म हो गया है। तो दोस्तों अभी काम चल रहा है और दोनों स्पीकर हमारे यहाँ पे रखे हैं। इसको निकालते हैं। इसको इसमें डाल दे रहे हैं दोस्तों। इसको भी निकालते हैं। इसको भी इसी में डाल देते हैं। और ये है दोस्तों स्पीकर। कैसा लग रहा है दोस्तों, आप सब लोग कमेंट में जरूर बताइए। दूसरा वाला ये है, काफी अच्छा है दोस्तों। दोस्तों सबसे पहले आपको इस तरह से केबल लेना है, जैक वाली, जैक टू जैक वाली दोनों तरफ। उसके बाद दोस्तों आप सबको अपने साउंड कार्ड में इसको लगाना है दोस्तों। फिर उसके बाद दोस्तों साउंड कार्ड में लगाने के बाद इसको स्पीकर में भी लगाना है दोस्तों, तभी आपका साउंड आएगा दोस्तों। साउंड में फाइनली हम लगा दिए हैं दोस्तों। आज थोड़ा सा क्या है, तार बहुत फैला है। अभी हमको सब कुछ सही करना है आज के डेट में। तो फाइनली दोस्तों हमारा जो है स्पीकर लग गया है और यहाँ देखिए लाइट भी जलने लगी है। तो आइए कोई गाना वगैरह आप सबको हम सुनाते हैं। दोस्तों ये देखिए फाइनली हम स्पीकर को यहाँ पे सेट कर दिए हैं और अब चल रहे हैं, आप सबको कोई गाना वगैरह सुनाएंगे। तो देखिए इसको मैं चालू करने चल रहा हूँ। मैं
बस खोलता हूँ पहले, कोई गाना आपको सुनाता हूँ। तो ये मेरा ही बनाया प्रोजेक्ट है, चल क्यों नहीं रहा है। ये सब दोस्तों आज मैं शूट करके आया हूँ, तो ये खुल रहा है दोस्तों। फिर उसके बाद आप सबको भी हम गाना सुनाएंगे। बस यही खुल जाए, उसके बाद सुनाते हैं दोस्तों आप सबको। खुल गया है दोस्तों। ओम जय जगदीश हरे, स्वामी जय जगदीश हरे, भक्ति जनों की दस जनों के दूर तो दोस्तों काफ़ी अच्छा स्पीकर है, जैसा कि आप सुन रहे हैं काफ़ी अच्छा बज रहा है। ये दोनों स्पीकर काफ़ी तेज़ी से बज रहा है दोस्तों। हाँ तो दोस्तों आप सबको ही हमारा ब्लॉग कैसा लगा आप सब लोग कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, चैनल पर हमारे नए हो तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय दोस्तों।